हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपको अपने चैनल हमेशा भाग ऊपर। हाँ, आ गए हैं अपने घर की तरफ आ गए हैं। और आज दिन है भाई, तारीख है 19 फरवरी। तो यार एक चीज़ बतानी थी, क्या है पता नहीं क्या ऐसा बोल रहे हैं कि मौसम बदल गया है या पता नहीं क्या हो गया है, ये नहीं पता। लेकिन यार अजीब सा तो हो गया। तो क्या है, बहुत ज़्यादा ना गले में और मतलब नाक के अंदर गले में ऐसा लगेगा मतलब पता टाइप खराश बहुत है। तो बड़ी दिक्कत होगी। और बेटर नहीं है, दिक्कत होगी। और पानी, गर्म पानी पी रहा हूँ करता क्या, गर्म पानी पीता हूँ और अभी भी गर्म पानी ही चल रहा है। तो आप मौसम पता नहीं क्या बदल रहा है मौसम, वो गर्मी जा रहा है। ऐसा कहते हैं फरवरी में इतनी गर्मी पड़ रही है, ऐसा लगता है जाके तो हालांकि मेरे को लगता है कि अभी ठंड अभी होली तक आई नहीं। बाकी ठीक है, तो मौसम जो बदल रहा है इसमें अपना ध्यान रखो, परेशान बहुत करेंगे। मेरे को नहीं हुआ तो फटाफट चलिए अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय श्री राम।